please answer your own question. हम लोगों ने भी पूछा था हम graduate हो रहे थे regardless of कहाँ से graduate. The question remains the same forever. देखिए मैं आपको honestly बताऊँ अगर आप ये कहें कि कोई business अपनी investment of community के लिए अपना किसी student को अपना fresh out of college student के लिए को hire करेगा so that they can you know they can give back to the community that's not happening. ऐसा नहीं होता कोई कह रहा तो गलत है. Everything has a business benefit in the business world, ठीक है? However, I'll tell you one thing. मुआशरे में आपको बहुत high end resources की मेरे मैं I'm in the world of professional services. I've provided services throughout all my professional career. During this time, to execute projects at multiple project engagements, I need both. I need to keep my I'll give you a business anecdote. In order for me to keep my cost at control. I have to have my senior consultants pair up with the intermediate and junior consultants so that I can have a comparative cost advantage to my customers. Okay? Understand this is a very important segment, it's a very important factor of how IT firms work. So I would hire for the benefit of reducing my labor rate. Then by definition, I know that this person would be, you know, based on, first of all, among I'm sure there are other companies as well. I do not look, I do absolutely have no criteria for an initial point of GPA. I don't look for it because my test is very comparative. My test tests you on two things. Wo practical knowledge ko dekhta hai aur theory ko dekhta hai. Dono important hai mere hisab se. Usme agar ek certain criteria aur usme agar aapko extra time chahiye, hum wo bhi de dete hain. Because some people have, you know, they have vision first and then they start to write. They're not that well versed. These are fresh college graduates ki baat kar raha hu. I think I've taken maybe 30 of these tests in the past 1.5 months for a project engagement. Out of which I've selected two. I'll tell you why. I did not care about CGPA. In fact, I completely discarded it. I deliberately asked my resources not to look at it. I have made the test as the basic example. Us test ko 8 logon ne ya 9 logon ne pass ki. Aur us test ke baad baki jo attitude ki baat ho rahi hai, teamwork orientation ki baat ho rahi hai, understanding the pains of business ki baat ho rahi hai. तो कमिंग बैक टू माय ओन पॉइंट, मेरे ख्याल में ऐसा तो नहीं है कि कोई भी बिजनेस सिर्फ मुआशरे में गिव बैक के लिए हायर करेगा. टिपिकली व्हाट वी हैव, हमारी लालच क्वाइट फ्रैंकली होती है कि हम अपने रेट को कम करें. आपको लेकर आए, आप फ्रेश आइडियाज को इम्प्लीमेंट करें और लॉन्जिविटी अपना टाइम दें. इसमें मुझे प्रॉब्लम है हमारे स्टूडेंट्स की, अपना जो आमतौर पर स्टूडेंट्स आते हैं, एक अंडरस्टैंडेबल फैक्टर हो गया है हमारे मुआशरे में कि यार पहले एक साल के बाद आप जॉब छोड़ें क्योंकि फिर तो कोई और पकड़नी है, क्योंकि जिसने सिखाया उसको क्यों वापस दें, ये तो होने ही चाहिए. यहाँ पर सबसे बड़ी बेवकूफी है, चूंकि बुनियादें जो है वही कमजोर होना शुरू हो जाती है. मैं आपको भी बता दूँ, फिर वो बुनियाद स्ट्रॉन्ग नहीं होती, चूंकि आप थोड़ा सा कच्चा लर्न करके, चूंकि यार मुझे मालूम है कि आप लोग को हायर करते हो, मुझे एक साल देना पड़ेगा. एक प्रोजेक्ट एंगेजमेंट मीटिंग में लेके जाओ, वहां पर इंट्रोड्यूस करो, आप डिलीवर करना शुरू करें. डिलीवर में आपकी जो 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 डिलीवरी की ओरिएंटेशन है उसको अपना एक माइंडसेट के साथ लेके चले. जाहिर है अगर इनिशियली कोड जो है वो बगी होगा तो उसकी भी एक हमें एक अपना पैराडॉक्स को रखना पड़ेगा दिमाग में कि ठीक है, मतलब देयर हैज टू बी अ प्लस और माइनस एक्स परसेंट. वी ऑल हैव टू बेक दैट इन आवर एस्टिमेट्स, ऑल ऑफ अस नो दैट, वी आर रेडी टू डू दैट, बट बाय द टाइम द थिंग्स कम बैक फ्रॉम यू नो एक्सट्रैक्टिंग द बेनिफिट, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स लीव. आई एम नॉट सेइंग ऑल ऑफ देम. I've had really good examples as well where, you know, a student, you know, post 1 year, that person is performing on an independent level of projects. Aisa bhi hai. But then again, attitude was a very important factor. You know, if somebody has this, you know, if somebody is enticed enough to consistently learn and pick up new areas, we can only hire, and after 6 to 7 months of coaching, we then rely upon you guys to come to us and say, mujhe ye seekhna hai. मैं इस बिजनेस की प्रॉब्लम को 6 महीने से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, मैं इसको देखना चाहता हूँ. अच्छा, माइंड यू, आई हैव नॉट गॉन टू स्कूल इन पाकिस्तान, बट स्टिल जब मैं कॉलेज से निकला था तो मुझे भी उस वक्त वो बिजनेस एक्विपमेंट नहीं थी. आई हैड टू लर्न इट बाय वर्किंग, आई हैड टू डू इंटर्नशिप्स टू मेक माय सेल्फ मार्केटेबल सो दैट आई कैन सिक्योर अ जॉब. बिकॉज बाय द टाइम व्हेन आई वाज ग्रेजुएटिंग, द स्टेट ऑफ कैलिफोर्निया वाज गोइंग थ्रू अ मेजर डिप्रेशन इन 1991. हालात बहुत बुरे थे. So you have to make yourself marketable and sort of, you know, think of slightly long term. थोड़ा सा long term अगर आप सोचें तो business invest करने के लिए तैयार है, because हमें अपना हम अपने rate को low रखना है. अभी अली ने थोड़ी देर पहले जो बात कही थी कि अगर population Europe और North America की कम हो रही है, मगर product और services दबा के add हो रही है,
और उनको पूरी दुनिया में सेल भी करना है, क्रॉस सेल भी करना है, इंप्लीमेंट भी करना है, तो फिर IBM के फिगर्स भी आपको मिल जाएंगे कि इमर्जिंग मार्केट हर साल अवार्ड जीतते आ रहा है IBM इमर्जिंग मार्केट ग्रोथ में। दूसरी कंपनी भी मिली है आपको, EMC भी मिल जाएगी आपको, नोकिया से भी ये नंबर्स मिल जाएंगे कि दिस इज द एपिसेंटर। यू नो समटाइम्स यू नो यू रियलाइज व्हेन यू आर इन द मिडल ऑफ द सर्कमस्टेंसेस यू थिंक दैट यू आर रियली अनफॉर्चूनेट एंड थिंग्स आर नॉट रियली हैपनिंग। Emerging market is actually the epicenter for providing resources like you the opportunity to grow inside and outside. So I'll close on this. Why am I interviewing 35 some people? I found a few opportunities where I can co-source employees over abroad. I do not have to send them, you know, to the overseas location. They can follow directions, they can code, they can test or whatever their deliverables is, and then they can provide that that deliverables offshore. Whereas, you know, there will be a project manager, there will be a team lead. But the idea is that, you know, you have to be ready for that work as well. But you would not believe, straight out of college student would come out to me, would not pass the test, and would still say that you have an opportunity, but I would say, what do you have to do in outsourcing? Why have you not come out of the ground? अभी तो आपको मतलब पानी देना पड़ेगा, मतलब आपके यू वी हैव टू टर्न द लाइट्स ऑन सो दैट यू कैन स्टार्ट टू गेट ब्राइट एंड यू स्टिल चूजिंग टू बिगिन विद, इट्स जस्ट इट बैफल्स मी समटाइम्स। एक दो दफा मैंने इस बात को सुना है आप लोगों से भी कि यूरोप और नॉर्थ अमेरिका की पॉपुलेशन कम हो रही है, तो दिस इज गिविंग अस जॉब अपॉर्चुनिटीज कि हम अपने साथ जो एजुकेशन हम यहाँ सीखते हैं हम उधर जाके अप्लाई करें। मेरा आपसे भी करेक्ट नहीं फैक्ट नॉट यूरोप, इट्स नॉट अबाउट बाहर आपको भेजने की बात नहीं हो रही, बात ये हो रही है कि प्रोडक्ट इंप्लीमेंटेशन से लेकर कस्टमाइजेशन और इवन प्री सेल्स यहाँ के सत्ते से यूज हो रही है पूरी दुनिया के लिए, आपको जाने की जरूरत नहीं है, आप यहीं पर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं उधर, आप कहीं पर भी कॉन्ट्रीब्यूट करें, वो अगर प्रोडक्ट सेल जो है मिडिल ईस्ट में हो रही है तो आप वहाँ कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे, मोस्ट प्रॉब्ली यू स्टे टू दिस रीजन, आप शायद नॉर्थ अमेरिका में डायरेक्टली कॉन्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे, लेकिन आप नॉर्थ अमेरिका के प्रोडक्ट को लेंगे, रॉ प्रोडक्ट को रेट्रोफिट करेंगे किसी एक बिजनेस मॉडल के लिए, वर्टिकल इंडस्ट्री के लिए, और फिर कस्टमर्स को एनेबल करेंगे, ये रॉ मैन पावर है। काशिफ, आई थिंक एक्सेलेंट क्वेश्चन यू आस्क्ड बिकॉज़ यू वांटेड टू नो कि आर वी गेटिंग आवरसेल्फ रेडी टू गो टू यूरोप or are we getting ourselves ready to be in Pakistan? The answer is very simple. To raah nawarde shauk hai manzil na kar qabool, to raah nawarde shauk hai manzil na kar qabool, laila bhi hum nashi ho to mehmil na kar qabool, ajoo ya pad ke ho daryaye tum to tez sahil tujhe ata ho to sahil na kar qabool, roze azal ye mujhse kaha jibrail ne जो अक्ल का गुलाम हो वो दिल न कर कबूल। बॉटम लाइन आपको जो मैंने कहनी है वो ये है कि आपकी कॉम्पिटेंसी इतनी शार्प और इतनी टू द रियल वर्ल्ड जितनी क्लोज बिल्ड हो सके उस पर आप अगर तवज्जो देंगे तो आपके लिए पाकिस्तान के अलावा मिडल ईस्ट का सेक्टर भी खुला है, आप यूरोप में भी ट्रेवल कर सकते हैं, जा सकते हैं, जो प्रोडक्ट इम्प्लीमेंटेशन टीम जाती हैं तो वो ट्रेवल भी करती हैं, इनको पता है ट्रेवलिंग इज़ पार्ट ऑफ इट। यहाँ पर ट्रिमेंडस नंबर ऑफ कंपनीज आर कमिंग फ्रॉम आउटसाइड बिकॉज अब आप इंडिया की मिसाल ले लेते हैं, लेट्स जस्ट टेक इट, आज से 20 साल पहले इंडिया में मारुति गाड़ी वॉज अ लग्जरी, वो साबनदानी जिसको हम कहते हैं, उसके दो दरवाजे पीछे की तरफ खुलते हैं या आगे की तरफ, एक खुलता है पीछे की तरफ खुलता है, मुझे तो समझ नहीं आई कि उसके दरवाजे कैसे, वो गाड़ियों की विद इन कंट्री बनती थी एंड दैट वॉज लग्जरी। ये 22 ईयर्स पुरानी बात है, वहाँ पर किसी के पास इस गाड़ी का होना ऐसे था कि यार ये क्या, वो लैंड क्रूजर, उस ज़माने में साइकिलें होती थी, उस ज़माने में ज़्यादातर लोग वो इनके पास मोटर वेस्पा वो मोटर जो स्कूटर या मोटरसाइकिल, दैट इज़ ऑल दे हैड। वहाँ पर क्या हुआ है कि फॉरेन कंपनीज ने आकर वहाँ पर इतनी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट की है कि इट इज़ बियॉन्ड इमेजिनेशन। इस वक्त इंडिया सिर्फ सॉफ्टवेयर आईटी की इंडस्ट्री में 48 बिलियन डॉलर को आप मल्टीप्लाई करेंगे विद व्हाटएवर द रुपी कन्वर्जन इज, और आई वांट टू रिमाइंड एवरीबॉडी दैट ईच बिलियन
has 1,000 million in it. So this is a huge sort of a ramp up that they have gone through, और उसमें वहाँ की universities ने बड़ा फायदा उठाया. हमारे यहाँ पर भी universities जो हैं उनको well-rounded personalities बनानी चाहिए. और मैं तो आपको एक सिर्फ मैं इस पे फोकस कर रहा था आपकी सॉफ्ट स्किल्स पे. मैं एक एग्जांपल से आपको जरा इसको क्लियर कर दूं. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरैश के मुख्तलिफ कबीलों में मसला पड़ा हुआ था और वो हजरत अस्वद को लगाने के बारे में झगड़ा कर रहे थे. किसी ने कहा कि इसका कोई हल नहीं नज़र आता है, बिकॉज वो कहता है मैंने उठा कर लगाना, वो कहता है मैंने, वो कहता है मैं इसको मार दूंगा. अब आप देखें यहाँ पर सोल्यूशन देखें, प्रॉब्लम जो है वो सामने है, ऑब्वियस है, सोल्यूशन देखें. जब इनसे पूछा गया तो इन्होंने कहा भाई एक चादर के ऊपर रखो, तमाम कबीलों के सरदार उस चादर को उठाएं और डेस्टिनेशन पे जाके ले रहे थे, तो सब विनर हैं. विन विन सिचुएशन क्रिएट करा दी जिसमें पॉसिबिलिटी नहीं थी विन विन की, वो खराबा बचा लिया. तो मैं सिर्फ आपको ये दावा देता हूँ कि बीइंग अ गुड मुस्लिम टीच यू टू बी सोल्यूशन ओरिएंटेड, टू बी कि आप मसाइल को समझते हो, उनका हल निकालने की तरफ आमादा हों. और यही चीज़ जब आप आई टी में ले आएंगे तो आप नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, नंबर ऑफ न्यू एप्लीकेशंस, नंबर ऑफ डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स, यू गाइज एंड आई सी दैट दोज डेज इन द फ्यूचर कि विंडोज 7 के कोई कंपेटेबल भी कोई ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो निकाल के यहाँ से पाकिस्तान में हमारे पास इतना टैलेंट है कि ला सकते हैं. आपके अंदर इतना टैलेंट है, आपको सिर्फ एक दो चीज़ें चाहिए. वो ये है कि एक तो जो ड्राइव है जिसकी बात सबने की, और दूसरा है कि गवर्नमेंट की तरफ से भी थोड़ी आपकी तरफ स्पॉन्सरशिप होनी चाहिए कि नई जॉब टेक्नोलॉजी ड्रिवन प्रोजेक्ट्स जो हैं वो क्रिएट किए जाएँ. ये नहीं कि सिर्फ पुल बना लो, टेक्नोलॉजी में भी नए नए प्रोजेक्ट्स लगाए जाएँ. ये सिर्फ प्राइवेट सेक्टर पर ही छोड़ देना कि जी यही कुछ करेंगे तो करेंगे, तो वरना तो गई भैंस पानी में, ये सही नहीं है. इसमें प्राइवेट सेक्टर प्लस गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन होना चाहिए और उससे मजीद बेहतरी की चांसेस आएंगे. आई वुड लाइक टू ऐड ऑन वन थिंग कि हमें जो जनरली जो चीज़ नज़र आती है ना, वो इस चीज़ को इंकरेज किया जाता है कि आप एम्प्लॉयमेंट को बाहर देखो या आप ग्रेजुएट होते हो. तो अभी मैं 2-3 दिन पहले एक और लेवल्स के स्टूडेंट से मिला था, मैंने उससे पूछा यार तुम्हारा आगे कौन सी यूनिवर्सिटी में जाने का प्लान है, वो कहते नहीं यार मैं बाहर जाऊँ. तो ये एक जनरल माइंडसेट जो डेवलप हो रहा है अक्रॉस इंस्टीट्यूशंस including schools, including universities, that is damaging. Germany, World War II में पूरा ख़त्म हो गया था, लेकिन अब वो दोबारा बिल्ड हो गया. हिरोशिमा नागासाकी का जो इंसिडेंट हुआ था उसमें दो शहर उनके ख़त्म हो गए थे, लेकिन वो दोबारा बिल्ड हो गया. लेकिन हमारी ये प्रॉब्लम है कि हम अपनी सारी एबिलिटीज़ को कॉन्सेंट्रेट करना चाहते हैं किसी और मुल्क में. हम ये नहीं सोचते कि हम अपनी एबिलिटीज़ को किस तरीके से पाकिस्तान अपने मुल्क को फ़ायदा पहुँचाए. I think you kind of answered your own question over there. The problem is exactly that. The problem. Those people in Germany focused on the solution. Those people in Japan who opposed the tsunami as well are focusing on the solution. When it comes to the youth and the use of technology, if you know what's happening in Egypt and what's happening in Bahrain, the Egypt revolution was caused primarily thanks to one gentleman in Google using Facebook and Twitter to communicate their revolution. So it comes down to what you look for. You look for the problem, trust me, the glass will always be half empty. If you look for the solution, that half glass full is more than enough. As far as the whole Pakistani mindset is in the student, did you know that the first stealth virus ever in the history of computing was generated by two Pakistani brothers in GW Basic in 1986? So we have the aptitude. The question is, do we apply it? And इसमें एक चीज़ मुझे ऐड करने में, फिर I would like you to touch on this. Let's not go too far. आज की बात बता रहा हूँ. आपकी टीम, इनकी IBM की टीम आई हुई थी. इन्होंने, इनके एक्सपर्ट हैं और ये इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के ऊपर कुछ हम प्रोजेक्ट्स को देख रहे हैं. इनकी पूरी टीम मेरे पास आज बैठी हुई थी ऑफिस में आके. ये इस सेक्टर को लुकआउट नहीं कर रहे हैं. उन लोगों ने भी आकर जो है वो हमने कलेक्टिवली सोचा है कि हम इंडिजिनस इस प्रोजेक्ट को लगाएंगे, उसकी सपोर्ट लोकल होगी, इनकी टीम जो है इनको आगे सपोर्ट करेंगे, नॉलेज ट्रांसफ़र होगी. तो कहीं पर भी ऐसा नहीं है कि कोई प्रेशर आपको करे कि जी आपको जाना ही जाना है बाहर, यहाँ तो कुछ नहीं आपके लिए.
आप यहाँ देखें तो बड़े होराइजन्स ओपन हो सकते हैं, फिर वही बात आ जाती है। अगर आप सिर्फ अखबारों को ही देखें तो यू आर ओनली लुकिंग एट 10%, और वहीं से अगर आप डिस्करेज हो गए तो वो तो होना ही था भाई, डिस्करेज तो वहाँ से होना था। योर आपको बहुत ज़्यादा रिसोर्सफुल होना पड़ेगा, आपको हर तरह की टेक्नोलॉजीज में एड अपने आप को वेल वर्स करके नेटवर्किंग की आप करें, आपके फैमिली के रिश्तेदार हैं तो उनसे कहें कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो जॉब हो मुझे बताएं, ये मेरा रेज्यूमे है, आई एम विलिंग, हैव अ पॉजिटिव एटीट्यूड दैट वे कि भाई लोग कहें कि यार इस बंदे को किसी ना किसी जगह फंसाना है, लगाना है, वो भले आपका चचा होता है। देखिए आई नो ऑड्स समटाइम आर अगेंस्ट यू, पीपल आर नॉट वेरी सिंपैथेटिक, बट इट इज योर स्किल दैट नीड्स टू ड्रॉ दिस This attention towards you and people can help you. वो help draw करने के लिए humble student का वो आप लेके आए। पाकिस्तान में मैं आपको बताऊँ, don't believe it movie 2012, अगर किसी ने देखी है that is a hoax, that's just nonsense. Bright prospects हैं पाकिस्तान के आने वाले सालों में IT के अंदर, और ये अगर बाहर की कंपनीज जो आ रही हैं इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनीज, और अगर आप यहाँ इन्वेस्ट ना करें तो तब आप मुझे कहेंगे जी नहीं ब्राइट चांसेस नहीं, वो कर रही हैं लोकल कंपनीज इन्वेस्ट कर रही हैं टू कम्पीट विद इंटरनेशनल वेंडर्स। अब ये इंटरनेशनल वेंडर इनको लोकल कंपटीशन मिल रहा है, अब तो आई बी एम इंटरनेशनल है ना, अभी आपको लोकल मिल रहा है कंपटीशन, दिस लॉट ऑफ रूम, प्लीज एक्सप्लोर दैट रूम विदाउट नोइंग द बिग अपॉर्चुनिटीज आउटसाइड, अज्यूमिंग कि जी मेरे लिए अपॉर्चुनिटी कोई नहीं है, ये तो गिव अप करने वाली बात है, बहुत जल्दी गिव अप करने वाली बात है। एंड आई थिंक यू गाइस आर मच ब्राइटर इन टर्म्स ऑफ फाइंडिंग वेज टू बी सक्सेसफुल। आई जस्ट लाइक टू मेक अ कमेंट, इफ यू लुक एट इंडिया एंड चाइना एंड व्हेन वी सी देयर ट्रेमेंडस ग्रोथ इन द लास्ट डेकेड, वन ऑफ द मेजर रीजंस इज द एक्सपैट्रिएट्स ऑफ दीस टू कंट्रीज, people who went, let's say, to Europe or US in the 1960s and 70s, got educated over there, worked there, and then they came back to their own particular countries, brought with them investment and brought with them expertise. So there is no harm at all in going outside Pakistan. If there are good opportunities, go and try them out. In the process, of course, you get to learn a lot, you get to earn, you get exposure of different environment. And if you want to come back to your country, or whenever you want to come back to your country, you will always add value. But at the same time, this does not mean that in our country there are no opportunities. There are tremendous number of opportunities. But at the same time, do go and explore. Okay, let's do a small quick survey. How many of you here plan to go abroad after your bachelor's? How many of you are going out there for a job? How many of you want to go out there just to do your master's? What about the remaining? Why don't you want to? तो आई थिंक मेजॉरिटी जो हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स हैं उनको अक्सर रियलाइज ही नहीं हुआ कि हम जा पा रहे हैं,
वो जो स्टिम्यूलस होता है जो कि इस रियलाइजेशन को जनरेट करता है, आई थिंक वो मिसिंग है कहीं ना कहीं मिसिंग है. इवन आई एम मैं भी उसी चीज़ से सफ़र कर रहा हूँ कि मुझे बहुत बाद में रियलाइज़ हुआ कि यार आई एम नॉट लर्निंग एनीथिंग. मैं ग्रेड्स ले रहा हूँ 90% ऑफ द टाइम आई एम हैविंग फन, पढ़ाई को नहीं टाइम दे रहे, वो एक रियलाइजेशन जो है ना वो स्टूडेंट्स को मिसिंग है किसी तरह उसको वो आपको यूनिवर्सिटी में कोई नहीं रोकता सीखने से. आपको कोई मतलब फैकल्टी मुझे आज मैंने भी सीखना शुरू किया, बहुत लेट किया एडजस्ट कर दिया है. मैं किसी भी जगह बात जाके बोलता हूँ इसमें मुझे ये चीज़ नहीं आती है मुझे सिखाए तो कुछ मना नहीं करता. Yeah, I do agree because see, जब आप बहुत सही इस इंटरनेट वर्ल्ड के अंदर देयर इज लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन फॉर यू टू ग्रास्प फ्रॉम द नेटवर्क. आप बहुत सारे ऐसे फोरम्स हैं जिसमें बगैर किसी पैसों के आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है. TEDx है, TechRadar है, these are all there to basically groom you as a professional as well before you enter into the professional world. आप अगर सिर्फ यूनिवर्सिटी को या ब्लेम करते रहेंगे कि जी स्टूडेंट को पढ़ाया नहीं जाता या उस तरीके से ग्रूम नहीं किया जाता, आई थिंक अनलेस इवन इफ यू नॉट गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू गो फॉर एन इंटर्नशिप और अ प्रोफेशनल एनवायरनमेंट, प्लीज हेल्प योरसेल्फ